हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं पार्थो दास। प्रैक्टिकल यूट्यूब चैनल पर आप सभी को मैं दिल से स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड्स, आज मैं एक छोटा साइज का बहुत ही पावरफुल टेबल फैन बनाया हूं और इसे मैं बनाने के लिए पीवीसी पाइप का इस्तेमाल किया हूं। टेबल फैन बहुत ही काम का चीज़ है और इसका एयर क्वालिटी काफ़ी अच्छा है। तो फ्रेंड्स, देर की इस बात की, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस पीवीसी पाइप से 4 सेंटीमीटर कट कर लेना है। अब इस पीवीसी शीट से दो हिस्सा राउंड शेप में काट लेना है। मैं अब एक लंबा पीवीसी शीट का इस्तेमाल कर रहा हूँ। यहाँ पे एक छोटा सा होल करना है। तो अब इसको थोड़ा गर्म करना है और इसके ऊपर के हिस्से को और नीचे के हिस्से को थोड़ा मोड़ना है। तो यहाँ पे अब एक छोटा सा होल कर देना है। तो ये एक स्विच है और इस स्विच को यहाँ पे फिक्स करना है। इसकी साइड पे एक छोटा सा होल कर लेना है। स्विच को यहाँ पे फिक्स कर देना है। इस दोनों को एक साथ अब अटैच कर देंगे। इसे सीधा रखने के लिए यहाँ पे और एक पीवीसी शीट इसे फिक्स कर देना है। अब इसकी ब्लेड को बना लेंगे। समझ लो आप अगर पढ़ाई कर रहे हो तभी आपकी घर की बिजली बंद हो गई, तो बहुत गर्मी फील हो रही है, तब आप इसको चला सकते हो। ये बैटरी से बहुत अच्छे से चलेगा। इसका एयर क्वालिटी काफ़ी अच्छा है और ये पावरफुल भी है, तो इससे आपको बहुत शांति मिलेगा। ये काफ़ी हल्का भी है, आप इसको कहीं पे भी ले जा सकते हो। इसे जोड़ने के लिए मैं फेविक्विक का यूज़ करूँगा। तो ब्लेड अब रेडी है। फेविक्विक की मदद से इसके ऊपर मोटर को फिक्स कर लेते हैं। अब मोटर के साथ ब्लेड को लगा देते हैं।
अब इसको कनेक्शन दे देते हैं। कनेक्शन बिल्कुल सिंपल है। वायर्स को बाहर निकलने के लिए यहाँ पे एक होल कर लूँगा। तो इसको अब इसके नीचे चिपका देंगे फेविक्विक की मदद से। तो अब इसे चला के देखते हैं। आप चाहो तो इसके नीचे बैटरी भी लगा सकते हो। कनेक्शन यहाँ पे दे दिया हूँ, तो अब चलो इसे चला कर देखते हैं। वाह, अच्छे से काम कर रहा है। इसकी एयर क्वालिटी काफ़ी अच्छा है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना और वीडियो को शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो फ्रेंड्स, आज का इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।